पूरे ही बर्ड्स की लग गई है यहाँ पर भीड़ इसको खाने के लिए। तो चलिए फटाफट से अपने बर्ड्स को इसे प्रोवाइड करते हैं। कॉलोनी में जैसे ही पहुंचा तो देख सकते हैं पूरे ही बर्ड हमारी तरफ गौर से देख रहे हैं कि क्या हम खाने को लेकर आए हैं, और मेरे हाथ में कटोरे में ही आकर बैठकर खाने लगे। तो क्यों ना इनके इंतजार को किया जाए खत्म और फटाफट से इनको प्रोवाइड कर दी जाए ये खड़ा मूंग अंकुरित वाला। तो फटाक से दोस्तों हमने ये थाली को किया खाली। इसके अंदर जैसे ही पलटा देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ही देर में हमारे बर्ड्स की लग गई है भीड़। और ये दोस्तों आप समझ सकते हैं कि नॉर्मल अगर हम मूंग गला के खिलाते हैं वही कितना ज़्यादा पौष्टिक होता है। तो ये वाला मूंग तो दोस्तों हम लोगों ने इसको अंकुरित कर लिया है और प्रॉपरली अंकुरित करने के बाद हम इसको 2 दिन के बाद खिला रहे हैं। अंकुरित कैसे करना ये डिस्क्रिप्शन में मैं आपको बता दूंगा। बाकी बहुत ज़बरदस्त इससे हमारे बर्ड्स की होने वाली हेल्थ, इसको आप लगभग हफ्ते के अंदर 4 से 5 बार तक भी दे सकते हैं।